अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद है खुश खुर्रम होंगे, सेहतमंद होंगे। आज मैं बना रही हूँ सादा सिंपल सूप जो कि बड़ी जल्दी बन जाता है। उसके लिए मैंने कुकर में बनाने का सोचा। इसमें मैंने डाले 4 गिलास पानी ताकि जल्दी जल्दी तैयार हो जाता है, वरना देगची में तो बहुत ही देर लगती है। उसके बाद मैंने ये 3 बोटियाँ गोश्त की यानी बकरे के गोश्त की डाली। एक टमाटर मैंने काटा, इससे ज़रा सूप का जायका अच्छा हो जाता है, बिल्कुल फीका और बदमज़ा नहीं लगता। इसके अलावा इसमें हम डालेंगे अदरक थोड़ी सी, 1 इंच का टुकड़ा ऐसे थोड़ा थोड़ा कूट के डाल दें। और ये हो गई हल्दी, 1/4 चम्मच हल्दी, क्योंकि ये भी इन्फेक्शन को ख़त्म करती है। और आजकल कराची में आपको पता है बहुत ज़्यादा खांसी नज़ला ज़ुकाम हो रहा है, तो उसके लिए सूप बहुत अच्छा है। मेरी तो खुद तबीयत ठीक नहीं है, इसलिए मैंने भी ये सूप आज तैयार किया, तो मैंने कहा आपके साथ भी शेयर करूं। बस इसे 4 गिलास पानी डाल के आपने बंद कर देना है। और ये 15 मिनट बाद हमने खोला तो सूप तैयार। ये बड़ी क्विक रेसिपी है और ये बड़ा जायकेदार है। जब आप पियेंगे तो आपको पता चलेगा, आपको सेहत भी देगा, आपका खांसी नज़ला ज़ुकाम भी अच्छा करेगा। मेरी खांसी में तो काफ़ी फ़र्क है। इस तरह सूप तैयार हो गया है। इसका कलर देखें कितना प्यारा गोल्डन आया है। इसमें हम डालेंगे थोड़ी थोड़ी काली मिर्च और हल्का हल्का नमक। आप अपने हस्बे ज़ायका इसमें मिला लीजिएगा और इसे चुस्की चुस्की लेके पीजिएगा। बहुत मज़ेदार भी है और सेहत के लिए बेहतरीन भी है। आजकल तो पूरे कराची में मसला हो रहा है नज़ले ज़ुकाम का। मेरी वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। और किसी और डिश पे आपका दिल हो तो आप कमेंट्स में बताइएगा, वो बना के दिखा देंगे आपको। ये क्विक रेसिपी है सूप की, बिल्कुल सिंपल है और ज़रा भी भारीपन पैदा नहीं करता। आप इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा। अल्लाह हाफ़िज़।